हेलो एवरीवन। तो आज की वीडियो हो रही है डिस्क ब्रेक के ऊपर। एक्चुअली डिस्क ब्रेक में थोड़ी सी दिक्कत है क्योंकि जो लेफ़्ट साइड की इसकी डिस्क पैड है वो आवाज़ कर रही है। अगर मैं उसे हिलाऊं या गड्ढों में अगर बाइक चल रही है तो वो आवाज़ करती है काफ़ी। तो उसके लेके कोई रिस्क नहीं। अभी मैं दिखाता हूँ कि आवाज़ कैसे कर रही है। अगर आप देखेंगे तो अंदर वाली जो डिस्क पैड है वो हिल रही है। और भैया ब्रेक को लेके कोई रिस्क नहीं। तो अभी मैं जा रहा हूँ इसे ठीक कराने। आई थिंक इसमें प्रॉब्लम होगी। इसकी जो बैक प्लेट होती है, जो बैक पत्ती होती है, उसे कहते हैं टेम्पर प्लेट, जो डिस्क पैड के पीछे लगती है, वो मुझे चेंज करानी पड़ेगी। अभी अगर यहाँ से दिखाऊँ तो दिखेगी। ये इतनी आवाज़ नहीं करनी चाहिए। तो मुझे अभी ये जाके चेंज करानी है और प्लस टायर भी चेंज कराना है। टायर की कंडीशन भी ख़राब है, काफ़ी साल हो गए इसे भी। ये भी चेंज कराना है। टायर और ब्रेक के लिए को लेके कभी कोई रिस्क मत लेना। तो मुझे टायर भी चेंज कराना है। तो अभी सारा काम ख़त्म करके आता हूँ। खोल दिया भैया ने पूरा और बता रहे कि इसमें डिस्क पैड तो ठीक है, कंडीशन ठीक है। इसके पीछे गाइडेंस पत्ती ख़राब है ना। ठीक है डिस्क पैड। अभी एक नट कैलिपर पे खुल नहीं रहा। तो पहले टायर फिटिंग कर रहे हो? हाँ ठीक है, टायर फिटिंग करोगे। ठीक है टायर MRF का कितने में दिया? इसका कोड 2.75 × 17 है। तो अगर ये चीज़ अगर ट्यूबलेस में देखा है तो इसका नंबर चेंज होता है। अब ये 80-117 और 15-19 का मतलब है 2019 का मैन्युफैक्चर्ड है। इसमें बना है और 15वें हफ्ते में बना है। तो लगभग अप्रैल के आसपास इसकी मैन्युफैक्चरिंग है, क्योंकि डायरेक्ट लिखी नहीं होती टायर के ऊपर कभी भी। 15 हफ्ते में बना है। 15वें हफ्ते में। और अभी जो टायर निकाला उसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है 13/22 यानी कि 2013 का और 22वें हफ्ते का। तो लगभग ये मई और जून के आसपास का बना हुआ है। रिम की हालत भी पूरी ख़राब है। मुझे तो याद ही नहीं आखिरी बार कब खुलवाया था मैंने इसे। ये आखिरी बार पंक्चर कब हुई थी। टचवुड अभी तक कभी मेरे साथ ऐसा नहीं हो कि बाइक रास्ते में पंक्चर हो गया, मुझे घिसनी पड़ रही है। तो अभी पहले इसकी सफाई होगी नए टायर फिटिंग से पहले। तो ये बता रहे रिम की हालत काफ़ी ख़राब है। उसकी वजह से पहले जो डस्ट हो रही है रिम के अंदर पूरी उतारनी पड़ेगी। इसकी घसाई होगी फिर पेंट होगा। ये पत्ती बता रहा हूँ कहाँ लगती है? प्लेट के पीछे नहीं, प्लेट के पीछे लगती है ना। और जो डिस्क पैड है उसके पीछे। अब बना लो। यही वाली कर रही थी ना आवाज़? ठीक है। ये होती है छोटी सी जिसे बोलते हैं डैम्पिंग प्लेट, पता नहीं क्या बोलते हैं, जिसकी वजह से गाइडेंस प्लेट, जिसकी वजह से डिस्क पैड आवाज़ करती है। और ये मिलना बहुत मुश्किल है मार्केट में, क्योंकि सिर्फ नए कैलिपर्स के साथ आती है। हर जगह ट्राई किया नहीं मिली। लेकिन फिर एक ही दुकान थी गुड़गांव में जो कहते हैं कि यहाँ काम हो जाएगा, बाकी पूरे गुड़गांव में कहीं घूम लो कहीं नहीं होगी। और दुकान का नाम है ताज बाइक रिपेयर एंड व्हील अलाइनमेंट। यहाँ पे इनका नंबर भी है। और ये है गुड़गांव में बस स्टैंड के आसपास जो बाइक की मार्केट है।
जाओ भाई साहब। अच्छा, हो गई है घसाई पूरी, और जितनी भी डस्ट थी, जितनी भी गंदगी लगी हुई थी रिम के अंदर, पूरी उतर चुकी है। क्योंकि अगर डस्ट रहेगी तो ट्यूबलेस टायर है नया, और हवा रुकेगी नहीं बिल्कुल भी, तो इसे निकालना ज़रूरी था। तो अभी इस पर पेंट होने वाली है अंदर, ताकि जो भी ज़्यादा नए खांचे बने रिम के अंदर, जितना पेंट उतरा है इसका, वो फीलिंग हो जाए और हवा रुके टायर के अंदर। चलो फाइनली प्रॉब्लम सॉल्व हो गई डिस्प्ले की। अभी अगर इसे हिलाने की कोशिश करूँ तो नहीं हिलेगी, जो आवाज़ आ रही थी पहले, क्योंकि पत्ती नहीं लग चुकी है। और ब्रेक रिस्पॉन्स भी पहले से ठीक है, पहले से इसकी ट्रैवल काफ़ी थी, यहाँ तक आता था, लेकिन अभी पत्ती नहीं लगने की वजह से इसका ट्रैवल कम हो गया, जो कि काफ़ी अच्छी चीज़ है।